الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أحب عبد عبدا لله إلا أكرم ربه عز وجل. أهل إيمان کے ایک بڑی خوبی ہے اور وہ صرف اہل ایمان کی ہے. اہل ایمان کی ایک بڑی خوبی ہے اور وہ صرف اہل ایمان کی ہے. قرابت کے لحاظ سے، رشتہ داری کے لحاظ سے، خونی تعلق کی وجہ سے محبت کرنا، یہ تو انسانوں میں بھی ہوتا ہے، جانوروں میں بھی ہوتا ہے. انسانوں میں بھی ہوتا ہے، جانوروں میں بھی ہوتا ہے. یہ ایک فطرتی بات ہے، خونی رشتے سے محبت، رشتہ داری کی وجہ سے محبت، قرابت کی وجہ سے محبت. انسان بھی کرتا ہے، حیوان بھی کرتا، بلکہ درندے بھی کرتے ہیں. اپنے بچوں سے، اپنے رشتوں سے محبت کرتے ہیں. اسی طرح کسی نے احسان کر لیا تب بھی محبت ہو جاتی ہے. کافر بھی کرتے ہیں، منافق بھی کرتے ہیں، فاسق فاجر بھی کرتے ہیں. اگر کوئی ان سے احسان کرے اور احسانات کرتا رہے تو کافر بھی محبت کرنے لگتا ہے، منافق بھی کرنے لگتا ہے. لیکن ایک محبت ہے جو صرف ایمان والوں کی خوبی ہے، جو قرابت کی وجہ سے نہیں، رشتہ داری کی وجہ سے نہیں، برادری کی وجہ سے نہیں، خاندان کی وجہ سے نہیں، خون کی وجہ سے نہیں، کسی احسان کی وجہ سے نہیں، وہ محبت صرف اللہ کی وجہ سے. وہ محبت صرف رشتہ ایمان کی وجہ سے، وہ محبت صرف رشتہ اسلام کی وجہ سے ہے. یہ محبت نایاب ہے، اور یہ محبت صرف ایمان والوں کے لیے ہوتی ہے. ورنہ قرابت سے، رشتہ داری سے خونی محبت تو انسان بھی کرتا ہے، حیوان بھی کرتا ہے، درندے بھی کر لیتے ہیں، کیڑے مکوڑے بھی کر لیتے ہیں. کسی نے احسانات کیے، بار بار احسانات کیے، محبت آ جاتی ہے، فطرتی بات ہے. اس میں مسلمان کی خوبی نہیں، یہ کافر بھی کرتا ہے، منافق بھی کرتا ہے. لیکن ایک محبت ہے، وہ صرف اللہ کی لحاظ سے، اللہ کے لیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اتنی عظیم و شان عبادت ہے کہ جو اللہ کی خاطر کسی مسلمان سے محبت کرتا ہے، گویا کہ اس نے اللہ کی عزت کی، اللہ کی توقیر کی، اللہ کی عبادت کی. کیونکہ اس کے دل میں اللہ کی اتنی عظمت ہے، اس کے دل میں ایمان اسلام کی اتنی قدر و قیمت ہے کہ اس کے لحاظ سے وہ محبت کر رہا. برادری نہیں، خاندان نہیں، علاقہ نہیں، زبان نہیں، قوم نہیں، صوبہ نہیں، وطن نہیں، ایمان ہے. اللہ کے لیے ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے لیے محبت دراصل اللہ تعالیٰ کی تعظیم اور اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. یہ جس نے اللہ کے لیے محبت کی، اس نے اللہ کی توقیر کی، اللہ کی تعظیم کی. اور اللہ انعام کیا دیتا ہے ایسے لوگوں کو؟ کیا انعام ملتا ہے؟ فرمایا: وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتجالسین فیہ والمتزاورین فیہ والمتبادلین فیہ.
जो आपस में मोहब्बत करते हैं, आपस में मेरी खातिर उठते बैठते हैं, सिर्फ मेरी खातिर आपस में मिलते जुलते हैं और मेरी वजह से एक दूसरे पे खर्च करते हैं, तो ऐसे लोग अल्लाह के महबूब हो जाते हैं। अल्लाह कहता है मेरी मोहब्बत इनके लिए वाजिब और जरूरी हो जाती है। ये ऐसी इबादत है कि अल्लाह कह रहा है मेरी मोहब्बत इनके लिए जरूरी हो गई, मेरी मोहब्बत इनके लिए वाजिब हो गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाक्य लिखा, वाक्य बताया पिछली उम्मत का। फरमाया एक शख्स किसी दूसरे इलाके में अपने भाई से मिलने जा रहा था, भाई से मुराद दीनी भाई, अल्लाह की खातिर उखुवत और प्यार, मुलाकात के लिए जा रहा था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके रास्ते में एक फरिश्ता उसके इंतजार में खड़ा कर दिया। जब ये वहां से गुजरने लगा तो फरिश्ते पूछने लगा अयना तुरीद, कहाँ जा रहे हो? कहने लगा उरीद अखन ली फी हाज़िहि अल-क़रिया, मेरा एक भाई है जो इस बस्ती में रहता है, उससे मिलने जा रहा हूँ। क्या कोई रिश्ता है, कोई रिश्तेदारी है, या उस पर कोई तेरा, उसका तुझ पे कोई एहसान है? फरमाया नहीं, इन्नु अहिब्बुहु फिल्लाह, मुझे तो उससे अल्लाह के लिए एक मोहब्बत है, मुझे तो उसके उससे अल्लाह के लिए मोहब्बत है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो फरिश्ता कहते हैं कि अन्नल्लाह कद अहब्बका कमा अहबबतहु फी, फिर अल्लाह का भी तुझसे मोहब्बत करता है जैसे तू अपने भाई से अल्लाह की खातिर मोहब्बत करता है। पे तेरे लिए बशारत है और उस बशारत के लिए अल्लाह ने आसमान से फरिश्ता उतार दिया। ये इतना बड़ा अमल है कि फरिश्ते ने उससे बराए रास्त तकल्लुम की, गुफ्तगू की कि तू इतना बड़ा अमल करने ला और उससे तू अल्लाह के लिए मोहब्बत कर रहा। आज दुनिया में इसी इबादत को मिटाया जा रहा, आज दुनिया में मुसलमानों की इसी इबादत को खत्म किया जा रहा है। सारी वहदतें पसंद हैं, जबान पे वहदत हो जाए ठीक है, बिरादरी पे वहदत हो जाए ठीक है, कौम पे वहदत हो जाए ठीक है, वतनियत पे वहदत हो जाए ठीक है, जबान पर वतन वहदत हो जाए ठीक है, फिरकों पर वहदत हो जाए ठीक है, जमातों पे वहदत हो जाए ठीक है, लेकिन जो चीज पसंद नहीं कि मुसलमानों की वहदत ईमान पे हो जाए ये बर्दाश्त नहीं, इस्लाम पे हो जाए ये बर्दाश्त नहीं। जबान पे इकट्ठे हो जाएं, इलाके पे इकट्ठे हो जाएं, सुबाइयत पे इकट्ठे हो जाएं, वतनियत पे इकट्ठे हो जाएं, कौमियत पे इकट्ठे हो जाएं, बिरादरी पे इकट्ठे हो जाएं, मुबारक हौसला अफजाई, लेकिन इस्लाम पे इकट्ठे हो जाओ ये बर्दाश्त नहीं है कि मुसलमानों में इस्लामी रिश्ता, इसमें ताजगी आ जाए, ईमानी उखुवत जिंदा हो जाए। इसलिए कि ये वो ताकत है मुसलमानों की। अल्लाह ने कहा तुम्हारी ये वो ताकत है जिसमें मैंने कुफर पर तुम्हारा रोब रखा, दबदबा रखा, ये बर्दाश्त नहीं, ये काबिले कबूल नहीं है दुनिया को इस वक्त कि ये रिश्ता ताजा हो जाए कि मुसलमान मुसलमान की अल्लाह की खातिर मोहब्बत करे, ये बर्दाश्त नहीं। हर मोहब्बत बर्दाश्त है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके क्या फजाइल बताए, क्या फजीलत बताई। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह के कुछ लोग ऐसे होंगे प्यारे जो नबी नहीं होंगे और शहीद भी नहीं होंगे, लेकिन अंबिया और शुहदा उन पे रश करेंगे। अल्लाह हू अकबर, अंबिया
और शुहदा भी उन पर रश करेंगे, उन्हें जो अल्लाह कल क़यामत में मर्तबा और मकाम देगा। वो नबियों से अफजल नहीं होंगे, शुहदा से अफजल नहीं होंगे, लेकिन बस औकात अफजल और फजीलत वाला आदमी भी नीचे वाले को जब कोई अच्छी चीज मिल जाए तो रश तो करता है। कई रश करेंगे इनके मकाम पर। पूछेगा या रसूलल्लाह, आप हमें बता सकते हैं ये कौन लोग हैं जिन पर अंबिया और शुहदा और इनके बुलंद मर्तबे और मकाम पर रश करेंगे, ये कौन लोग हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुम कौमुन तहाबू बिरूहिल्लाहि अला गैरि अरहामिन बैनहुम। ये वो लोग होंगे जिनमें आपस में रिश्तेदारी नहीं होगी, बिरादरी नहीं होगी, खूनी रिश्ता नहीं होगा, कोई ताल्लुक नहीं होगा, लेकिन अल्लाह की खातिर ये आपस में मोहब्बत करते होंगे। और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इनके चेहरे नूर की तरह चमक रहे होंगे। और उस दिन लोग खौफ में होंगे, लेकिन ये बेखौफ होंगे। लोग तकलीफ और गम में होंगे, लेकिन ये बेगम होंगे। अला इन औलिया अल्लाह इला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जो अल्लाह के वली होते हैं उन पे ना खौफ होगा ना गम होगा। ये मर्तबा किन्हें मिलेगा? तहाबुन बिरूहिल्लाह, जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं। ये दीन वाला है इसलिए मुझे मोहब्बत है, ये अल्लाह वाला है इसलिए मुझसे मोहब्बत है, ये नेक आदमी है इसलिए मोहब्बत है। अरे हकीकत में इसके दिल में नेकी की अजमत है, हकीकत में इसके दिल में दीनदारी की अजमत है, हकीकत में इसके दिल में अल्लाह की अजमत है। माल वाले से बैठने का दिल करता है तो हकीकत में माल वाले से मोहब्बत नहीं है, माल की मोहब्बत है। फना ओहदे और मनसब से ताल्लुकात रखने का बड़ा जी चाहता है और अपने लिए बड़ी खुशनसीबी समझता हूं। तुम उस आदमी से ताल्लुक नहीं है इसलिए कि उसका ओहदा चला जाए तो कोई पूछता भी नहीं है उसे, उस ओहदे की अजमत और अहमियत है। उसके पास बैठ के आया हूं। किसके पास? जिसका फना ओहदा है। तो उस आदमी की अहमियत नहीं है, उस ओहदे की अहमियत है। वो उसे उतार दो तो उसके पास बैठना गवारा नहीं करेगा। तो अगर दीन वाले की अजमत है, नेक आदमी की अजमत है, अल्लाह वाले की मोहब्बत है, तो हकीकत में अल्लाह की अजमत है। सच यह है कि इसके दिल में दीन की अजमत है, सच यह है कि इसकी जिंदगी में नेकी की अहमियत है, इसलिए नेक आदमी से मोहब्बत करता है, इसलिए दीनदार से मोहब्बत करता है, इसलिए अल्लाह वाले से मोहब्बत रखता है। माल वाले से बड़ा ताल्लुक का जी चाहता है। कोई बड़े ओहदे वाला बुला ले ना तो ये नहीं कहता कि उसने मेरा वक्त जाया कर दिया, 15 मिनट दिए थे आधा घंटा लगा दिया। कहता नहीं, अरे 15 मिनट दिए आधा घंटा मेरे पास बैठा रहा। और जब दीन की बात हो, अरे बात तो की थी 15 मिनट की, आधा घंटा लगा दिया, आधा घंटा लगा दिया। तो उस चीज की मोहब्बत है जो चीज उसके पास है, उस चीज की मोहब्बत। तो नेकी की मोहब्बत हकीकत में नेक से मोहब्बत नेकी की मोहब्बत है इसके दिल। दीन वाले से मोहब्बत दीन की अजमत है इसके दिल। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह कल क़यामत में से वो मर्तबा और मकाम देगा कि दुनिया रश करेगी, अंबिया शुहदा रश करेंगे, चेहरे चमकते होंगे, बेखौफ होंगे, बेगम होंगे, ये वो खुशनसीब लोग होंगे कि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, कल क़यामत में अल्लाह मुनादी देंगे और मुनादी यूं देंगे कि कहाँ है वो लोग। अल्लाह तो जर्रे जर्रे को जानता है, तिनके तिनके को जानता है, पत्ते पत्ते को जानता है, कतरे कतरे को जानता है। फिर उस जात को ये सवाल करना कि कहाँ हैं वो लोग, अइनल मुतहाबुन बि जलाली, कहाँ हैं जो मेरी खातिर आपस में मोहब्बत करते थे। ये नहीं कि अल्लाह के इल्म में नहीं ये लोग,
ये सब इसलिए हो रहा है ताकि माशर में सारे लोगों के सामने इनका मर्तबे का अंदाजा हो जाए, इनके मकाम का अंदाजा हो जाए। इसलिए अल्लाह आज आवाज दे रहे हैं, कहाँ है वो लोग। अल्यौम उज़िल्लुहुम फी ज़िल्ल यौम ला ज़िल्ल इल्ला ज़िल्ल। आज मैं इन्हें अपने अर्श का साया दूंगा और ये आज मेरे मेहमान खुसूसी होंगे, जहाँ आज सिवाय मेरे अर्श के साया के और कोई साया नहीं होगा। और ये कौन लोग होंगे, अल मुतहाब्बुन बि जलाली, जो मेरी खातिर आपस में एक दूसरे से मोहब्बत। कहाँ हैं वो लोग, उनका मर्तबा, उनका मकाम। एक शख्स आया, कहने लगा या रसूल अल्लाह, आप उस शख्स के बारे में क्या कहते हैं कि अहब कौमन वलम यलहक बिहिम, नेकों से मोहब्बत करता है लेकिन नेकियों में उनके मर्तबे पर नहीं है। नेकों से मोहब्बत करता है लेकिन नेकियों में उनके मर्तबे पर नहीं है। अल्लाह वालों से मोहब्बत करता है लेकिन उन जैसी नेकियां और उस जैसा अमाल अमल नहीं है। नेक है लेकिन उस जैसा नहीं, इसलिए कि जहां मोहब्बत होती है तो वहां नेकी जरूर होती है। भाई ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि मोहब्बत सच्ची हो और इताअत ना हो, ऐसा नहीं होता। और अगर ऐसा कोई समझता है कि मुझे मोहब्बत बहुत है और अमल कोई नहीं है तो फरेब है, ये अपने आप को धोखा देता है। बाप से कहे मोहब्बत अब्बा बहुत है, बाप कहे बेटे पानी लाओ, नहीं पानी तो नहीं ला सकते। बाप कैसे कहे बेटे अब्बा अजमत आपके मेरे दिल में बहुत है, बात करे तो इताअत ना करे, झूठ बोलता है, फरेब देता है। इसलिए कि जब मोहब्बत, बल्कि सच ये है कि जितनी मोहब्बत कमाल दर्जे की होगी इतनी फर्मा बरदारी इताअत भी कमाल दर्जे की होगी। तो कहने लगे या रसूलल्लाह मोहब्बत तो है लेकिन नेक लोगों जैसे अमाल नहीं है, क्या होगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल-मर्उ मा मन अहब्बा, सुभान अल्लाह, अल-मर्उ मा मन अहब्बा, आदमी जिसके साथ मोहब्बत करेगा कल अल्लाह उसका हशर भी उन्हीं के साथ कर देगा, उनका हशर भी उन जैसे। ये नहीं कि दोनों का मकाम एक जैसे होगा, लेकिन आप जानते हैं ना, एक मखदूम होता है एक खादिम होता है, तो बस औकात दोनों एक गाड़ी में बैठते हैं। एक मखदूम होता है एक खादिम होता है, बस औकात दोनों एक दस्तरखान पे बैठ जाते हैं। एक मखदूम होता है एक खादिम होता है, बस औकात एक ही कमरे में बैठ जाते हैं। तो अगर ये अल्लाह के नेक बंदों से, अल्लाह के मकबूल बंदों से मोहब्बत में सच्चा है, अल्लाह कल क़यामत में इसका हशर भी इन्हीं के साथ कर दे। अल मरउ मन हब्बा, सहाबा फरमाने लगे ईमान के बाद जिस चीज की हमें सबसे ज्यादा खुशी हुई और जिस बात से हुई वो अल्लाह के नबी के इस इरशाद से, इसलिए कि हम तो बस औकात घबरा उठते थे अल्लाह के नबी ऊपर मकाम पे होंगे हम नीचे होंगे, उस जन्नत का मज़ा ही क्या होगा। जब से हमने ये बात सुनी तसल्ली और हौसला हो गया, आदमी जिससे मोहब्बत करेगा उसी के साथ उठाया जाएगा। अल मरउ मा मन अहब्बा, जिससे मोहब्बत करेगा उसी का उठाया जाएगा। इसलिए मेरे अजीजो, पहले मुसलमान अपने बच्चों की तरबियत में इस बुनियाद को पैदा करते थे कि उनके दिलों में नेक लोगों की मोहब्बत बिठाया करते थे, नेक लोगों का एहतराम बिठाया करते थे, नेक लोगों की अज़मत बिठाया करते थे। और आहिस्ता आहिस्ता जब ये बैठ जाती थी तो उनकी औलादें एक दिन आता नेक भी बन जाया करती थी। औलाद की तरबियत में ये बुनियादी बात, बुनियादी ईंट है कि नेकों की मोहब्बत पैदा करो, नेक लोगों की मोहब्बत पैदा करो, नेकों का एहतराम पैदा करो, नेकों की अजमत पैदा करो। जब ये पैदा हो जाएगी नेक भी बन जाएगा भाई, नेक भी बन जाएगा। ज़ाहिर है जब मेरे बच्चों के दिलों में खिलाड़ियों की अजमत होगी तो खिलाड़ी बनेगा, फनकारों की होगी तो फनकार बनेगा, अदाकारों की होगी तो अदाकार बनेगा। जिस किस्म की मखलूक दिल में बैठी हुई होगी ये वैसे ही करना चाहेगा ना भाई। नाचने वालियों की होगी तो नाचने लग जाएगा, गाने वालों की होगी तो गुनगुनाने लग जाएगा, कुरान वालों की होगी तो इंशाअल्लाह कुरान पढ़ने लग जाएगा।
जैसों की मोहब्बत अजमत दिल में होगी वैसे ही इसकी जिंदगी ढलती चली जाएगी। तो अलमरु मा मन अहब्बा, जिससे मोहब्बत करते हो तुम उठाए भी उसके जा जाओगे। तो अल्लाह हमें नेकों से मोहब्बत दे दे, नेकी से मोहब्बत दे दे, दीन की अजमत दे दे, दीन वालों का एहतराम कर दे। इंशाअल्लाह उम्मीद है जिंदगी इन्हीं के साथ गुजरेगी, खात्मा इन्हीं के साथ होगा, हशर भी इन्हीं के साथ होगा। अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कुल्लू वलकल शुक्रु कुल्लू, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कुल्लू वलकल शुक्रु कुल्लू, अल्लाहुम्मा इन्ना अला ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्नि इबादतिक, अल्लाहुम्मा इन्ना अला ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्नि इबादतिक, नस्तग़फिरुल्लाह व नतूबु इलैक, नस्तग़फिरुल्लाह व नतूबु इलैक, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله।